हेलो दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद जाकिर हुसैन और आप देख रहे हैं जेके टेक्निकल। तो दोस्तों आज की वीडियो हम बताने वाले हैं कि जैसे कि ये मेरे फ़ैन है जो सेलिंग फ़ैन है। दोस्तों इसमें क्या है कि ये जो है ना से झटका दे रहा है और साउंड भी बहुत ज़्यादा कर रहा है। ठीक है, तो आज हम इसी को रिपेयर करेंगे और ये झटका क्यों दे रहा है ये भी हम आपको बता देते हैं, ये कैसे झटका देता है और साउंड कैसा निकालता है। ठीक है, उसके बाद हम वीडियो को शुरू करेंगे। ठीक है, तो पहले हम ये दिखा देते हैं आपको। तो दोस्तों यहाँ पे आप साउंड भी देखे हैं और ये कहने का ये पंखा भी रुक गया है। ठीक है, और ये साउंड दे रहा था। ठीक है, उसके बाद देखिए ये झटका कितना दे रहा है, या वायरिंग में प्रॉब्लम होगा या है ना से इसका स्टार्टर में प्रॉब्लम होगा, यही सब चीज़ में इसका प्रॉब्लम होगा। ठीक है, और ये झटका भी बहुत ज़्यादा दे रहा है झटका। ठीक है, तो इसी का आज हम रिपेयर करेंगे और आपको हम वीडियो में दिखाएंगे। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों इसे हम खोल लेते हैं। देखिए दोस्तों इसका साउंड जो है बहुत ज़्यादा है। ऊपर से इसका जो कैप है वो जो कवर है आप देख रहे हैं, ये वाला जो कवर है और नीचे एक डाउन कवर होता है। तो दोस्तों ये सटा हुआ नहीं है। ठीक है, तब पर भी ये बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है और इसके अंदर से साउंड आ रहा है। क्या कि हमने इसके अंदर तेल भी डाला है और भी देखा है, वायरिंग चेक कर लिया है, लेकिन ऊपर से कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमें लगा था कि इसमें शायद शॉर्ट सर्किट होता होगा, इसके कारण ये इस तरह से झटका दे करके रुक रुक के चल रहा है, लेकिन ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, इसके मतलब ऊपर से तो इसके अंदर से प्रॉब्लम है। तो हम वही खोल करके आपको देखेंगे और आपको बताएंगे। अगर दोस्तों इस तरह से अगर आपको भी पंखा में अगर प्रॉब्लम होता है तो समझ लीजिए कि जो प्रॉब्लम आपको बताएंगे वही प्रॉब्लम होगा। ठीक है, तो पहले इसे हम ओपन करते हैं और इससे पहले उतार लेते हैं, खोल करके सेलिंग फैन को उतार लेते हैं। उसके बाद हम फिर आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो दोस्तों यही है जो सेलिंग फैन जो ऊपर में हमने दिखाया था। ठीक है, तो इसमें जो है झटका मार रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करेंगे, हम इसका वायरिंग चेक कर लेंगे। उससे पहले हमने ये जो है ये फ़ैन जो है, ये पंखी जो है, ये पंखी को हम खोल के हटा देते हैं। ठीक है,
जो है डाउन शाफ्ट है, इसे हम पहले को दोनों को हम चेक कर लेंगे अच्छी तरह से कि कोई ख़राब तो नहीं है या इस तरह का प्रॉब्लम। क्या है कि स्टार्टर प्रॉब्लम, क्या है कि हमारा जो है स्टार्टिंग में ही प्रॉब्लम होता है, ठीक है। तो हम इसको चेक कर लेंगे दोस्तों, आप ही चेक कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों एक जो वीडियो जो हम पूरा फुल डिटेल्स में लाएंगे, जिसमें हम पूरा जानकारी देंगे दोस्तों। आपको इसमें देखना है, ढक उक भी देख लेना है, मोटर का भी ढक देख लेना है, ऊपर का जो होता है डबल बेरिंग वाला जो होता है उसको भी आपको चेक कर लेना है। इसमें जो दोस्तों डबल बेरिंग होता है और ये खटर खटर जो कर रहा है वो भी हमको चेक करना है, ठीक है। अगर दोस्तों अगर आपको लगता है कि इसमें जो है तेल का ज़रूरी है तो आप तेल भी, ऑयल भी इसके अंदर डालिए, ठीक है। तो हम इसे फटाफट थोड़ा सा साफ़ कर लेते हैं, उसके बाद फिर इसे जो है हम बाहर निकाल लेंगे, इसको भी बाहर निकालेंगे, उसके बाद फिर से चेक करेंगे। तो दोस्तों इस पे बात कर लेते हैं, इस वाले पे बात कर लेते हैं दोस्तों। इसका नाम जो है रूटर है, ठीक है। ये रूटर है, मतलब इसका काम होता है घूमने का काम होता है, सिर्फ घूमने का काम होता है, ठीक है। और इसमें जो है एक बेरिंग भी लगा हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं। बेरिंग के ऊपर में एक वाइसर लगा हुआ था, ये देख सकते हैं, ठीक है। और ये हाउसिंग है, ठीक है। आप इसे कई तरह के नाम से बोल सकते हैं, ये कवर का काम ही करता है और इसका कुछ नहीं काम है। और जो है ये जो है इस जो आप वायरिंग देख रहे हैं, इसके अंदर जो वायरिंग देख रहे हैं, 2 वायरिंग है, ठीक है। दोनों वायरिंग का क्या काम है ये भी हम आपको इसमें क्लियर कर देते हैं। वैसे हम अगली वीडियो में हम क्लियर करेंगे, जिसमें पूरे पार्ट्स की जानकारी देंगे, उसमें हम भी क्लियर कर सकते हैं, लेकिन हम आपको जानकारी इसमें दे देते हैं। इसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये सापट है, इसके अंदर में जो है एक स्प्रिंग लगा हुआ है, ठीक है। और ये देखिए, अब बात कर लेते हैं कॉइल पे, ठीक है। ये स्टार्टर कॉइल है, ठीक है। और ये रनिंग कॉइल है, ये देख रहे हैं, ये रनिंग कॉइल है। रनिंग कॉइल का काम होता है कंटिन्यू, जो आप देखते हैं फ़ैन जो घूम रहा है, कंटिन्यू घूम रहा है, उसका काम ये होता है। और ये स्टार्टर का काम होता है, मतलब फर्स्ट टाइम जो रोटेशन कराने का काम, जैसे कि नचने का जो काम होता है वो इसका होता है, उसके बाद ही ये मोटर जो है घूमता है, ठीक है। तो इसे फटाक से हम निकाल लेते हैं और बॉल बेरिंग ये सब जो है A to Z ये सब हम चेक कर लेते हैं। निकालने का भी तरीका बहुत है, जो इसका जो है सिंपल है। आपको इस पे ठोकना है, ठीक है। आपको इसे कहीं पे आपको लगा देना है, ठीक है, इस तरह से, उसके बाद ठोकना है, तो ये फटाक से ये निकल जाएगा। ये देखिए, ये कुछ इस तरह से निकलेगा। 1 मिनट। ये वायर जो है दोस्तों, ये वायर को आप हमेशा ध्यान में रखिए, नहीं तो कट जाएगा तो फिर दिक्कत होगा, आपको नीचे से अंदर से वायरिंग करना पड़ेगा। तो इसलिए इस तरह से कर लीजिए और इसे आराम से बाहर निकाल लीजिए, ठीक है। और जो है ये देखिए इस तरह से, ये देख सकते हैं।
ठीक है। तो थोड़ा सा इसे हम साफ़ उफ कर लेते हैं, और जो प्रॉब्लम है इसे वायर को भी हम चेक कर लेंगे। ठीक है, वायर को भी हम चेक कर लेंगे, और दोस्तों आप भी वायर को चेक कर लीजिएगा। ठीक है, कहीं पे प्रॉब्लम हो तो नहीं रहा है। काहे कि देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं स्टार्टर कॉइल और रनिंग कॉइल दोनों में हमको सेम लग रहा है, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं है। इसलिए कि अगर ख़राब रहता तो काला हुआ हो रहता है या वायर वो कटा वटा हो रहता है, लेकिन यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो हम यहाँ पे चेक कर लेंगे, सिर्फ कनेक्शन को चेक करेंगे, और इसको भी हम चेक कर लेंगे, इसे भी हम चेक कर लेंगे। ठीक है, तो फटाफट हम देख लेते हैं और इसे साफ़ सुथरा कर लेते हैं। इसमें थोड़ा सा ऑयल उल जो है डालना है वो डाल लेते हैं, क्या कि साउंड भी आ रहा है, खटर खटर के साउंड आ रहा है, तो वो सभी हम कर लेते हैं। ठीक है, ज़्यादातर हमको कहाँ से साउंड आ रहा है पता है आप? यहाँ से, इस वाला से हमको लग रहा है कि यहाँ से ही साउंड आ रहा है, क्योंकि ये देखिए ये घिस चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये घिसा हुआ है। ठीक है, तो ये इस तरह से रहता है, घूम रहा है, तो उस पे जो है ये वाइसर पे जस्ट यहाँ पे बेरिंग पे भी होता है, तो इसलिए साउंड आ रहा होगा। तो तेल वेल डाल लेते हैं और ये सब कर लेते हैं, फिर आपको हम दिखाते हैं। दोस्तों अगर आप भी अगर है ना से 1 साल या 2 साल में एक बार आप इसे जो है फ़ैन को अगर खोल करके आप इस तरह से सर्विस कर देते हैं, मतलब थोड़ा सा ऑयल वॉयल ये सब चेक कर लेते हैं और थोड़ा सा अंदर में साफ़ सुथरा कर लेते हैं, तो दोस्तों ये सही हो जाएगा और ज़्यादा दिन चलेगा। नहीं तो इसी तरह का प्रॉब्लम होगा, जैसे कि अभी गर्मी का समय आया है और जिसे हम फ़ैन चलाए हैं तो ये इस तरह का प्रॉब्लम होने लगा है। ठीक है, तो अभी ध्यान रखिए इस सब चीज़ को, छोटा छोटा चीज़ जो है आपको ज़्यादा परेशान करता है। आप इसके चलते हैं ना से मिस्त्री के पास जाएंगे तो बहुत ज़्यादा पैसा ले लेगा। ठीक है, तो इसमें तेल डाल देते हैं। उससे पहले ये जो साफट है इसको हम चेक कर लेते हैं, और इसमें जो आयल रखने की बात है, तो आप कोई भी चीज़ रख सकते हैं, कोई भी आयल रख सकते हैं, या बाइक का जो निकला हुआ रहता है आयल, इंजन आयल, वो भी डाल सकते हैं इसके अंदर, या आप है ना से सिलाई मशीन का जो आयल होता है वो भी डाल सकते हैं। तो हम फटाफट ये सब जो है साफ़ सुथरा करके इसमें आयल उल डाल लेते हैं, उसके बाद असेंबल करके भी दिखा देंगे। दोस्तों इस शाफ्ट में आप देख सकते हैं ये वाला जो जहाँ पे हमने स्प्रिंग के बारे में बताया था कि ये वाला जो स्प्रिंग है, देखिए यहाँ पे जो इस तरह से लगा हुआ था तो ये कट चुका है। यहाँ पे देख लीजिए ये कटा हुआ है, इसमें दाग है। तो ये इस तरह से क्यों हुआ है ये हम आपको बता देते हैं। दोस्तों इसमें जो ग्रीस देख रहे हैं, ये ग्रीस हार्ड हो चुका है, ये गर्म होकर के हार्ड हो चुका है, इसलिए ये टाइट हो रहा है। मतलब इसके अंदर में जो ये घस रहा है, ठीक है, ये घूम नहीं रहा है इसके साथ में, मतलब इसके साथ में जो रुक रुक के घस रहा है, इसके कारण ये शायद साउंड आ रहा होगा और इस तरह का प्रॉब्लम है। ये भी हम देख लेंगे, इसे थोड़ा सा साफ़ सुथरा कर लेते हैं और उसके बाद फिर से इसे ग्रीसिंग करके लगा देते हैं, देखते हैं। दोस्तों इसके अंदर हमने ग्रीसिंग भी कर दिया इसे साफ़ सुथरा करके, और बैरिंग को और इस वाले में भी हमने ग्रीसिंग कर लिया है। ठीक है, और ये छोटा छोटा जो था स्प्रिंग उसको भी हमने साफ़ कर लिया है। ठीक है, तो इसे फटाफट अब जो है असेंबल करते हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें आपको ग्रीस ही लगाना है। ठीक है, तेल वेल ये सब मत डालिएगा, ऊपर से डाल सकते हैं, लेकिन इसमें जो है आपको ग्रीस लगाना है, नहीं तो फिर दिक्कत होता है और यही खटर फटर आवाज़ आने लगता है। ठीक है, तो इस तरह से हम डाल देते हैं इसे। ठीक है, स्टार्टर लेते हैं, इसमें जो है आपको फर्स्ट में आपको इसमें थोड़ा सा ग्रीस लगा करके, ये देखिए इस तरह से ग्रीस लगाना है, और जो हमारा जो स्प्रिंग है थोड़ा इसमें भी लगा करके इस तरह से लगा देना है। ठीक है, अब जो है इसमें इसको भी लगा देते हैं। ठीक है, हम जो इसे भी लगा देते हैं, ये कुछ इस प्रकार से रहेगा। ठीक है, और इसे जो है हम इस तरह से कर लेंगे।
साथ जाता है, तो हम इसे मेन कर लेते हैं। और दोस्तों एक जो है ब्लू के साथ रहेगा, तो हम इसे ब्लू में जोड़ लेते हैं, कैपेसिटर का मतलब कंडेंसर का। ठीक है, ये जो कंडेंसर का जो है वो कैपेसिटर में होता है, तो कैपेसिटर में हम जोड़ लेते हैं। और ये वाला जो है मेन होता है, तो मेन को आप डायरेक्ट ही इस बॉक्स के अंदर आपको जोड़ना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, ये वाला छोटा वाला वायर पड़ रहा था, तो इसलिए हमने इसको हटा दिया है और ये वाला जो है वायर हमने लगा दिया है और इसका जो है पूरा फुल कनेक्शन कर लिया है। अब थोड़ा सा कनेक्शन भी हम आपको समझा देते हैं, अगर आपको पता नहीं होगा तो ये देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों देखिए, ये जो है हमारा जो मेन लाइन का जो वायर है, ये वाला जो है वायर दोनों यहाँ पे हमने कनेक्शन कर दिया है, एक ऊपर एक नीचे। और इधर बात कर लेते हैं, ये जो कैपेसिटर है मतलब कंडेंसर है, कंडेंसर का 2 वायर है, एक हमने बीच में लगा दिया है, एक नीचे लगा दिया है। अब दोस्तों जो इसका मोटर मतलब ये मोटर का जो वाइंडिंग का जो वायर है, एक पीला है, एक ब्लू है और एक रेड है। ठीक है, तो हमने पीला वाला को एक कैपेसिटर के साथ जोड़ दिया है, मतलब कंडेंसर के साथ जोड़ दिया है। और एक जो है कंडेंसर का जो वायर है, एक ब्लू के साथ हमने जोड़ दिया और रेड वाला जो है हमने खाली रख दिया है। ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए मेन लाइन में डायरेक्ट इसका कनेक्शन कर दिए। तो इस तरह से आपको कनेक्शन करना है। ठीक है, और दोस्तों एक जो है लास्ट में हम आपको यूनिक चीज़ बात बताएंगे जो आपको पता नहीं होगा। ठीक है, वो भी हम आपको बताएंगे, वो आवाज़ क्यों आ रहा था और क्या हमने किया है, ये सब आपने तो देख ही लिया है, लेकिन हम आपको एक अलग से साइड से एक बात बताएंगे जो पूरा कनेक्शन कर लेने के बाद हम आपको फिर दिखाएंगे। ठीक है, तो इसे फटाक से हम टेस्ट कर लेते हैं। दोस्तों कभी भी आप ये लगाने से या हाथ पकड़ने से पहले आप कंटिन्यूटी पे मल्टीमीटर को रख करके पहले इसको चेक कर लीजिएगा कि कहीं करंट आ तो नहीं रहा है। ठीक है, तो दोस्तों इसे फटाक से हम टेस्ट करते हैं। ठीक है, पहले से बहुत कम आ रहा है साउंड। अब दोस्तों इस साउंड जो खटर खटर का थोड़ा सा आ रहा है, हल्का सा आ रहा है, पहले बहुत ज़्यादा आ रहा था और ऊपर से जो है ये मोटर जो है रुक भी जा रहा था। तो ये सब जो है वो ख़त्म हो चुका है, क्या कि हमने ग्रीसिंग व्रीसिंग ये जो थोड़ा सा कर दिया है, बहुत ज़्यादा जाम था तो इसलिए हमने इसको फ्री कर दिया है। और ऊपर से जो है इसमें जो थोड़ा हल्का खटर खटर कर रहा है दोस्तों, इसका जो सापट का जो हमने बताया था, जो थोड़ा सा वो जो घसने के कारण उसमें जो थोड़ा जगह बन गया है, इसके कारण जब उस पर जो स्प्रिंग जो है ऊपर नीचे करने के बाद ये खटर खटर करने लगता है। ठीक है, तो अब जो है इसमें कैप पहनाते हैं, उसके बाद जो है अब इसे फाइनल करके आपको फिर इसका आवाज़ फिर सुनाएंगे। काहे कि देखिए अभी इस पे पंखी जो नहीं लगा है, तो इसलिए कम मतलब साउंड नहीं पता चल रहा है। जब पंखी लगेगा तब साउंड थोड़ा पता चलेगा, तो पता चलेगा कि कितना साउंड आ रहा है, वो भी पता चल जाएगा। ठीक है, तो फटाफट हम इसे जो ही तो दोस्तों ये जो है हमारा जो फ़ैन ये बनकर पूरा तैयार है। जो दोस्तों अब इसे जो है हम ऊपर में सेलिंग फ़ैन में मतलब सेलिंग में इसे हम टाइट कर देंगे, उसके बाद हम फिर चेक करके आपको दिखाएंगे। ठीक है, तो चलिए फटाक से इसे सेलिंग में सेट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख रहे हैं कि सेलिंग फ़ैन का जो कनेक्शन हमने कर दिया। पहले बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा था खटर खटर का, और ऊपर से ये जो राउंड सही से नहीं ले पा रहा था, कभी कभी रुक जा रहा था। ठीक है, कभी कभी जो है ऊपर का जो रॉड जो है वो पूरा झटका लेता था। ठीक है, ऐसे से झटका लेता था। तो ठीक है, अब जो है इसे हम स्विच दे करके देखते हैं और देखते हैं ये जो है सही से चल रहा है कि नहीं चल रहा है, और देखते हैं कि साउंड कितना आ रहा है। तो दोस्तों पहले से बहुत बेहतर हो गया है और यहाँ पे साउंड आना भी बंद हो गया है। और दोस्तों जैसे कि हमने बताया है कि उसमें जो रॉड था, रॉड में जो स्प्रिंग नचने के कारण जो उसमें जो बन गया था, लाइनिंग बन गया था, उसके बारे में भी हम आपको डिटेल्स में देंगे। ठीक है दोस्तों, देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा जो है बहुत ज़्यादा स्पीड भी नच रहा है और ऊपर से आवाज़ थोड़ा सा भी नहीं कर रहा है आवाज़। ठीक है, आपको पंखा का जो ये जो पंखी का जो हवा का आवाज़ आता होगा और कुछ नहीं आ रहा होगा। ठीक है, और ऊपर में जब देखेंगे यहाँ पे देख रहे हैं तो थोड़ा सा भी झटका नहीं ले रहा है। ठीक है, थोड़ा सा भी झटका नहीं ले रहा है, नहीं ढक्का ढक्कर थोड़ा सा भी नहीं हिल रहा है। ठीक है,
तो दोस्तों अब जो है बात बताते हैं कि हमने इसमें क्या किया है, ठीक है, वो हम आपको दिखाते हैं। चलिए दिखाते हैं, उसके बाद हम एंड करेंगे। तो दोस्तों ये जो है हमने निकाल दिया है, ये निकाल दिया इसलिए क्या कि हम कई बार उसे टेस्ट किए लेकिन तब पर भी वो खटर खटर का आवाज़ आ रहा था, ठीक है। वो जो ये जो स्प्रिंग जो है ना वो उसे काट रहा था, ठीक है, तो इसलिए हमने इसको निकाल दिया है। तो अब बेहतर चल रहा है और पहले से भी साउंड कम गया है। और अब जो है ये क्या है कि स्प्रिंग जो है ना उसको चलने नहीं दे रहा था सही से। तो दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिए।